एक बार एक छोटे से सुंदर जंगल में टूनी चिड़िया रहती थी और वह बहुत गरीब थी। उसके पास एक छोटा सा खेत था। वह ऐसे ही पड़ा था तो वह बहुत दिनों से कुछ भी धंधा नहीं कर रही थी। उसके पास कुछ खाने को भी नहीं थे। तो वह अकेली अकेली अपने मन में सोचती है कि अरे यार, अब क्या करे, कुछ भी नहीं है खाने को और अपने पास तो कुछ धंधा भी नहीं है। अपन उस खेत में क्या चालू करे जिससे अपन कुछ कमा सके। कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा। अपने पास यही मकान है, चलो फिर जंगल की ओर चलते हैं, कुछ तो मिलेगा। अरे यार, अपने पास तो कुछ चालू करने के लिए कुछ पैसे भी नहीं हैं और अब क्या करें। कुछ किस धंधा खोलें इस खेत में और अपन क्या करें। चलो अपन तो इसमें नहीं खोलते हैं, अपन तो कुछ अलग ही कमाएंगे। अरे यार, अपन तो इस जंगल की ओर चलते हैं। अरे अरे, इधर तो शेर राजा भी है, चलो चलो छुप कर चलते हैं। ए चिड़िया, किधर जा रही हो? इधर किधर जा रही हो? यहाँ क्यों आई हो? अजी अजी, आपको क्या बतलाऊं, मैं तो कुछ काम के लिए आई थी। मेरे पास कुछ भी नहीं है तो मैं तो इधर कुछ धंधे के लिए आई हूँ। तुम्हारे पास तो खेत है ना, उस खेत में कुछ खेती कर लो। मैं बताऊं, उसमें बैंगन की खेती कर लो। धन्यवाद शेर राजा, फिर मैं तो उसमें बैंगन की खेती करती हूँ। आपको धन्यवाद, फिर मैं जाकर बैंगन की खेती करती हूँ। ओके, मैं जाती हूँ। फिर टूनी चिड़िया शेर राजा के कहे अनुसार जंगल से आकर अपने खेत में बैंगन उगा लेती है। अब बैंगन को पकने के बाद वह उनको तोड़ के जंगल के अंदर बेच के अपना रोजगार चलाने लग जाती है। तो गाइस, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना। अगला वीडियो गुरुवार को है।